ये है रेन सेंसर जो कि हमने बिल्कुल होममेड बनाया है, आप भी बना सकते हैं। अगर इस रेन सेंसर को अगर हम मार्केट में लेने जाएं तो 150 से 200 रुपये से कम में नहीं आता है, लेकिन ये होममेड रेन सेंसर हमने बनाया मात्र 2 रुपये में। इसका पूरा वीडियो देखना चाहते हैं तो इस शॉर्ट वीडियो में तो हम आपको पूरा इसका वीडियो नहीं दिखा पाएंगे। इसके लिए इसके चैनल पे जाइए जल्दी से और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसका पूरा वीडियो का लुफ्त उठाइए और इस प्रोजेक्ट को आप अच्छे से अच्छे स्कूल कॉलेज में भी बना के सबमिट कर सकते हो। तो ये देखिए, ये हमने रेन सेंसर बनाया और ये कैसा काम करता है आप देख के ही बता सकते हैं कि ये कैसा काम करता है। तो अगर इसी तरह का वीडियो आप सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्त यार में भी इस चैनल का लिंक शेयर कीजिए। और इसका पूरा वीडियो देखने के लिए इसके मेन चैनल पर जाइए और पूरा वीडियो का मजा उठाइए। बाय बाय, जय हिंद।